गोटे लघुचाप नसरणु पुणी सृष्टि होगाकू जाउछि आ दुईटी भयंकर लघुचाप। पाणीपाग विशेषज्ञ सुरेन्द्रनाथ पशुपालक कहते आ दुईटी लघुचाप सृष्टि होगाकू जाउछि। म्यांमार निकटरे 15 रे घूर्णिबलय एवं ताहा 17 लघुचाप परिणत हेब। यह प्रथमे उत्तर पश्चिम दिगरे बंगोपसागर आरब सागर पर्यंत व्याप्त होगा बेले 19 रे उत्तर दक्षिण ओडिशा एवं आंध्र उपकूल में विस्तृत रहिब। यह अवपात परिणत होबार संभावना बहुत कम रही, किंतु यार प्रभाव में 20 बा 21 तारिख बेलू आउ एक लघुचाप से म्यांमार उपकूल में सृष्टि हेब। यह संभवतः उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिबो बोली से प्रकाश करिसंते। सैटेलाइट रिपोर्ट आकलन जदि लघुचाप समुद्र भितर धीरे धीरे धीमे धीमे गति करे तेबे ताहा अत्यंत बलशाली होइजिबो एवं जदि यह बलशाली हुए एवं स्थलभाग आड़क गति करे तेबे ताहा बात्यार रूप नहीं पारे बोली आशंका करा जाउछे। तेबे जदि यह बात्यार रूप निए तेबे ओडिशा उपर यार प्रभाव केउं भली भाबरे रहिबो एवं केउं जिला पई सतर्क सूचना रहिछि। भिडियोटी को आरंभ शेष पर्यंत देखिले ही आपण माने जानि परिबे। भिडियोटी को देखिया पूर्व समस्त को गोटे छोटिया रिक्वेस्ट, जो मैंने वर्तमान पर्यंत आम चैनल को सब्सक्राइब करना तो एबे ही चैनल को सब्सक्राइब करनियंतु, कहीं प्रतिदिन आम चैनल में आपण माने ब्रेकिंग न्यूज पाई परिबे। ता सहित सर्वप्रथम न्यूज देखिया पई आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर प्रेस करिवे। ता सहित आउ एक छोटिया रिक्वेस्ट, जे वीडियो आपण माने देखुचंती से वीडियो को गोटे लाइक करंतु, जा द्वारा हमको इंस्पायर मिलता है। ता सहित ए वीडियो को आपण मानक संग मानक सहित बहु मात्रा रे शेयर करंतु, जा फल अन्य माने मध्य सतर्क होई परिबे। चलते नजर पकाइबा पाणीपाग विभाग लाटेस्ट अपडेट्स विषय। गतकाली आंध्र प्रदेश काकीनाडा अतिक्रमण करिछि भीषण अवपात। यह धीरे धीरे वेल मार्कड लो प्रेशर रे परिणत होगा सहित प्रभावहीन होउछे। हेले एथि जोगु दक्षिण ओडिशा समेत राज्यर उपकूल अंचल में प्रबल अति प्रबल वर्षा होउछे। विशेषकर गंजाम गजपति कोरापुट रायगढ़ आदि जिले में प्रबल वर्षा लगी रही। गंजाम पात्रपुर ब्लॉक आंकुली पंचायत में पहाड़ धसीचे। पात्रपुर 3टी पंचायत में व्यापक क्षयक्षति होइछे। गंजाम एवं गजपति जिले में वर्षा विभीषिका रचना करिछे। बंगोपसागर में सृष्टि होता डीप डिप्रेशन गतकाली सकाळे आंध्र प्रदेश काकीनाडा दे स्थलभाग अतिक्रमण कर सारा बेले दक्षिण ओडिशार विभिन्न जिले में प्रबल वर्षा जो जनजीवन अस्तव्यस्त हो जाइछे। यह होउछि गंजाम जिला पात्रपुर ब्लॉक अंचल दृश्य। प्रबल वर्षा जो पहाड़ उपरू माटी खसी आसीथिला एवं जार फल माटी एवं कादुओ पथर सहित माड़ी आसीथिला। पहाड़ पाददशरे थिबा घरद्वार मध्य धोई नैछे। पात्रपुर ब्लॉक आंकुली तुम्बा एवं बुराताला पंचायत में वर्षा जो व्यापक क्षयक्षति होइछे। वर्षार परिमाण कमी भी पहाड़ उपरू पानीर स्रोत चली फल पहाड़ अंचल में जनजीवन विशेष भाव में प्रभावित होइछे। वर्षा को नहीं स्थानीय आदिवासी माने मध्य भयभीत हो जाइछन्ते। गंजाम बड़गड़ निकट में निर्माणाधीन जरौ नदी सेतुर डाइभरसन उपरे वर्षा जल चली फल बड़गड़ ठारू ब्रह्मपुर को जोगाजोग विच्छिन्न हो जाइछे। गजपति जिला प्रशासन पक्षर पहाड़ उपर थिबा लोकंकु बात्या आश्रयस्थल को स्थानांतर करा जाइछे। काशीनगर गुम्मा रायगढ़ एवं गोसाणी ब्लॉक प्राय 500 लोकंकु बात्या आश्रयस्थल को अणा जाइछे। कटक बांकी दलनापुर गाँव में वज्रपात जो 2 जनकर मृत्यु होता बेले 3 जन आहत होते। जमी में काम करता बेले वज्रपात होता। मृतक हेले लिपु परिडा एवं धाड़िया साहू। सेपटे आंध्र प्रदेश काकीनाडा दे गतकाली सकाळे स्थलभाग अतिक्रमण कर सारी भीषण अवपात। यही समय घंटा प्रति 55 ରୁ 65 किलोमीटर बेग्रे पवन बहिथिला। आसंता 24 घंटा मध्य दक्षिण एवं उपकूल ओडिशा रे स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा हेब बोली पाणीपाग विभाग सूचना दैछे। केवल आज गंजाम गजपति रायगढ़ खोर्धा पुरी मालकानगिरी कोरापुट नवरंगपुर कलाहांडी एवं कंधमाल जिला येलो वार्निंग जारी करा जायछे। गोपालपुर बंदर रे 3 नंबर सतर्क संकेत जारी करा जायथिया बेले मत्स्यजीवी मानकु समुद्र भितर को जिबाकु बारण करा जायछे। आसंता काली ठारू वर्षार परिमाण कमी जिवो बोली पाणीपाग विभाग माने पूर्वानुमान करि कहिसंते। एतद्व्यतीत पाणीपाग विशेषज्ञ सुरेन्द्रनाथ पशुपालक कहते आउ दुईटी लघुचाप सृष्टि हेब। म्यांमार निकट में 15 रे घूर्णिबलय एवं ताहा 17 लघुचाप परिणत हेब। यह प्रथमे उत्तर पश्चिम दिगरे बंगोपसागर आरब सागर पर्यंत व्याप्ति होगा बेले 19 रे उत्तर दक्षिण में ओडिशा आंध्र प्रदेश उपकूल में विस्तृत रहिब। यह अवपात परिणत होबार संभावना कम रही। पुणी 20 और 21 तारिख बेलू आउ एक लघुचाप से म्यांमार उपकूल में सृष्टि हेब। यह संभवतः उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिबो बोली से प्रकाश करथिले। सैटेलाइट रिपोर्ट अनुसार भारतीय पाणीपाग विभाग कहिछि जे पश्चिम केंद्रीय बंगोपसागर में सृष्ट लघुचाप गभीर अवपात परिणत होइछे। यार प्रभाव में दक्षिण एवं उपकूल ओडिशा रे प्रबल वर्षा जारी रही। पवनर बेग 45 ରୁ 55 किलोमीटर बेग्रे रही, जहाँकि मझिरे मझिरे 60 किमी बेग्रे पवन बहीपे। समुद्र अत्यंत अशांत रहिबो, तेणु मत्स्यजीवी मानक समुद्र भितर को जीवाकू बारण करा जायछे।
तेज आसंता 24 घंटा मध्य 10टी जिले में अति प्रबल वर्षा हो। से जिलागुड़िक है खोर्धा, पुरी, गंजाम, रायगड़ा, गजपति, कोरापुट, नवरंगपुर, मालकानगिरी, कलाहांडी, कंधमाल एसबू जिले में येलो वार्निंग जारी कर केन्द्रर निर्देशक एचआर विश्वास कहते गभीर अवपात मंगलवार दिन रात्रि सुधा नरसापाद विशाखापट्टनम मध्य दे काकिनाडा पाखापाखि उत्तर आंध्रप्रदेश उपकूल अतिक्रम कर सारी। यार प्रभाव में प्रबल वर्षा हो, जहाँफल जिलागुड़िक अनेक स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना रही। उत्तर अभ्यंतरण ओडिशा जिलागुड़िक वर्षार परिमाण कम रगक आसुवा भयंकर लघुचाप सुनामी सृष्टि हो पारे। तेणु सुनामी मुकाबला मॉकड्रिल प्रक्रिया आरंभ हो जाए। संभाव्य सुनामी मुकाबला भर्चुआल मॉकड्रिल आयोजन होइछे। पूर्व उपकूल और अंडमान सागर में भर्चुआल मॉकड्रिल करा जाइछे। मॉकड्रिल नहीं सूचना देछंती स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर प्रदीप जेना। एही मॉकड्रिल रे बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, पुरी, गंजाम जिला सामिल होइतिले। 6 जिलार जिलापाल, एडीएम, बीडीओ, तहसीलदार एवं सरपंच मध्य सामिल होइतिले। एने एसआरसी कहते जे जदि आगको सुनामीर परिस्थिति आसे से सूचना केते जल्दी गाँ स्तर को पहुंचा जाय पारिबो एने मॉकड्रिल करा जायथला। एथिरे समुद्र कूलवर्ती 6 जिलार जिलापाल, एडीएम, बीडीओ, तहसीलदार एवं सरपंच सामिल मध्य होइतिले। समुद्र उपकूल विभिन्न बन्या आश्रयस्थल में सायरन लगी सहित भॉइस मेसेज दिया जायथिला। तो यह थिला वर्तमान पाणीपाग विभागर लाटेस्ट अपडेट्स। वर्तमान आपणक एरिया लघुचापर प्रभाव कें भली भाव अच्छी आमको वीडियो तले कमेंट कर जणांतु। ध्यान रखिए आपण वीडियो तले कमेंट कला बेले आपणकर नाम एवं आपणकर डिस्ट मध्य लिखिया पई जमा भी भूलिबेनी। ता सहित प्रतिदिन पाणीपाग विभागर सठिक सूचना पाइबा आम चैनल सहित जोड़ी ही रुहतु। चैनल को एवं सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपर प्रेस करंतु, जहाँ फल जेबे भी जेकोसी लेटेस्ट अपडेट्स आसीबो आमे आपण मानक जणाइबो। ब्यूरो रिपोर्ट डीनी जोड़िया।